अल्लाह स्टूडेंट्स वी यू खानपुर में खुश आमदी आपका अपना चैनल और जो आज हमारा टॉपिक है वो इस तरह है कि अभी दो तीन दिन पहले जो मैंने वीडियो शेयर की थी और उसमें दो तीन तरह की ना स्कॉलरशिप थी एक तो नीट बेस्ड थी एक मेरिट बेस्ड थी जैसे भी आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं या आप अब जो आप यहाँ पे देख रहे हैं ना ये एक मेरिट बेस लिस्ट है और कंटिन्यू स्टूडेंट हैं कंटिन्यू का मतलब होता है कि जिनका सेकेंड सेमेस्टर से ऑनवर्ड है तो जो फर्स्ट सेमेस्टर इनका है अभी मिड हुआ है फाइनल होने वाला है उसकी अलग मेरिट लिस्ट है ये कंटिन्यू स्टूडेंट हैं और इसमें आप देखें कि स्क्रॉल कर रहा हूँ इसमें कितने सारे स्टूडेंट हैं बहुत सारी लिस्टें बहुत सारी इसमें प्रोग्राम्स हैं और उसके बाद ये तकरीबन कोई हज़ार दो हज़ार लोग हैं जिसको ये स्कॉलरशिप मिली हुई है तो अब मसला ये है कि अगर आप देखें इसको धर फाइनल है यानी कि आज आज जो है ना अनाउंस हुई है डेट शीट बनाने का लिंक आया है और उससे पहले कहा गया था कि फ़ीस सारी जमा करवा दें तो सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि जिसको स्कॉलरशिप मिल गई और उसने खुद भी जमा करा दी तो भाई वो स्कॉलरशिप का फिर करना क्या है तो क्या वो वापस मिलेगी या क्या मामला ये सारी चीज़ें ना हम डिस्कस करते हैं इस वीडियो में तो उससे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें जो वी के स्टूडेंट हैं या जो अभी प्लान कर रहे हैं वी में आने का ताकि उन, तो, उन तक मत ये मालूम हों आने से पहले ही और वो इन चीज़ों को अच्छी तरह यूटिलाइज कर सकें तो जो वीडियो का आज हमारा टाइटल है जो क्वेश्चन है उसकी तरफ बढ़ते हैं क्या करना चाहिए आपको तो अब देखें यहाँ पे आ, कुछ ऐसे लोग हैं जिनको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिली है और यहाँ पे कैंपस वाइज जो है ना इनकी मतलब तो जो भी जिस कैंपस का स्टूडेंट है साथ उसके कैंपस कोड भी दिया गया है तो यहाँ पर हमारे कानपुर कैंपस में लोग हैं ना मैं उनको भी आपको दिखाता हूँ यहाँ पर टोटल तीन लोगों को मिली है स्कॉलरशिप मैं उनको भी कंग्रेचुलेसन करता हूँ और उनमें से एक हाफिज़ हामिद साहब हैं उनको हंड्रेड परसेंट इस्कॉलरशिप मिल गई है और ये सी चेक करें आप फोर सी जी है कमाल हो गया तो हाफिज़ साहब आपको बहुत बहुत मुबारक हो और दूसरे जो भाई हैं वो हैं हसन बिलाल ये भी जॉब कर रहे हैं किसी डिपार्टमेंट में और शायद ये एयरफोर्स में कहीं जॉब कर रहे हैं उनको 50 फिफ्टी परसेंट मिली है थ्री पॉइंट थ्री फाइव सी जी पी के ऊपर तो उनको भी कंग्रेचुलेशन और तीसरे हैं वकास खालिद साहब इनको थ्री पॉइंट सेवन जीरो के ऊपर मिली है थर्टी एट परसेंट मेरिट बेस इनकी जो अब ट्यूशन फीस है ना उसमें इतनी कमी हो गई है कमी से मुराद है कि ये इतनी फीसें इनकी यूनिवर्सिटी खुद पे करेगी तो अब जब मैंने देखा इन स्टूडेंट का या किसी और स्टूडेंट को बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनको ना मेल के जरिए ई के ज़रिए भी बता दिया जाता है कि तो भईया आपकी ना स्कॉलरशिप आ चुकी है तो जो वी की ई है उसके ऊपर ये बताया जाता है पर्सनल ई के ऊपर नहीं बताया जाता ज़ाहिर इन सारे स्टूडेंट्स को यहाँ लिस्ट भी लग गई है उनको यूनिवर्सिटी ने ईमेल के जरिए बता भी दिया है अब जो फ़ीसें जमा करा चुके हैं पहला तो है कि अगर है फर्स्ट सेमेस्टर ठीक है अब हम थोड़ा सा ना इसको लिख के बना लेते हैं तो स्टूडेंट uh, ये देखें मैं आपको दूसरी भी दिखा देता हूँ जो कंटिन्यू स्टूडेंट की और ये न्यूली एडमिटेड स्टूडेंट है तो अगर आप आपको ये सारी मिल चुकी है मेरिट बेस्ड लिस्ट है तो यहाँ देखें भी इनको भी 100% परसेंट है यहां यहां पे फिलहाल सी जी पे यहाँ पे कैलकुलेट नहीं की गई क्योंकि तो इनकी जो आ, मिलती है ना इनको पिछली डिग्री की बेस के ऊपर मिलती है जो इन्होंने किसी भी दूसरे अदारे से की होती है तो वी यू में तो अभी इनका फर्स्ट सेमेस्टर अभी कम्प्लीट नहीं हुआ तो चाहे न्यू है चाहे अभी नए वाले पुराने स्टूडेंट है अगर आपको स्कॉलरशिप मिल चुकी है और आप ने फीस भी पे कर दी है तो फिर करना आपने ये है कि आपने Uh, आपकी ये फीस जो है ना ये वापस नहीं होती फर्स्ट सेमेस्टर में ये आपके अगले सेमेस्टर में एडजस्ट हो जाएगी एडजस्ट करने के लिए आपने सिंपली क्या करना है कि वी की साइट खोलनी है कंटेक्ट में जाना है कंटेक्ट के बाद हेल्प में जाना है कंटेक्ट में जाने के बाद आपने ना सपोर्ट सिस्टम के अंदर इसको लॉग इन कर देना है है। आपने जाना यहां आ, है यहाँ पे डायरेक्टर डे फांस में ठीक है यहाँ पे जाएंगे इसको स्क्रॉल करके थोड़ा ले जाते हैं अब यहां पे ना सारे आपके मामलात लिखे हुए हैं ठीक है तो यहाँ पे आपने ना जाना है ठीक है यहाँ पे देखें बहुत सारे ऑप्शन है आपने बिल्कुल आ, लास्ट में ना रिफंड पास आउट के अंदर जाना है और इसमें आपने चूज करना है ठीक है रिफंड जो है ना ऑफ एक्स्ट्रा पेड ड्यूज ठीक है आप इसके अंदर जाके अपना लिख देंगे कि आपको स्कॉलरशिप मिली है और आपने इसको अगले सेमेस्टर में एडजस्ट कराना है ताकि अगले सेमेस्टर की जैसे फीस आए आपकी ये क्वेरी पहले से पुट हो और उस में आपकी जल्दी से जो है ना आपको स्कॉलरशिप मिली है वो अगली फीस के अंदर एडजस्ट हो जाए तो सिंपल सा ये प्रोसेस है आप अगर कोई आखिरी सेमेस्टर में है फर्ज करें ठीक है सेकेंड से मुराद है उसका तो मसला ही कोई नहीं है फर्स्ट या सेकेंड का क्योंकि उन्हें अभी कंटिन्यू करना होता है तो वो तो इस तरीके से अपना कर सकते हैं अब जिसका लास्ट सेमेस्टर है उसको भी स्कॉलरशिप मिली है और उसने वापस भी करवानी है तो फिर आपने जो आपका क्वेश्चन होगा ना उसकी स्टेटमेंट थोड़ी सी चेंज करेंगे ठीक है आप उनको कहेंगे जी मेरा लास्ट सेमेस्टर है यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो बॉक्स ओपन होता है उसके अंदर आपने लिख देना है कि भाई मेरा लास्ट सेमेस्टर है और मुझे स्कॉलरशिप मिली है इतने परसेंट उस ई में में आपका रेफरेंस नंबर भी दिया होता है इस रेफरेंस के नंबर के तहत मुझे स्कॉलरशिप मिली है तो काइंडली जो है ना वो रिफंड की जाए फीस ठीक है तो मैंने पे किए है तो फिर होता है कि जो जब आपका पास आउट हो जाते हैं तो फिर आपकी जो फीस है ना वो स्कॉलरशिप वाली जो आपने खुद भी पे कर दी स्कॉलरशिप भी लग गई तो फिर आपको वो एक बैंकर चेक के जरिए आपके नाम के ऊपर एक बैंक ड्राफ्ट बना के भेज दिया जाता है तो वो फिर आप अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करवा लेते हैं और इस तरह वो जो फ़ीस है वो आपको मिल जाती है किसी भी तरह से आपकी जो है ना वो ज़ाया नहीं जाती ठीक है और उसके बाद आ जाए कि एक तो मेल आ जाती है आपको ठीक है और दूसरा जो है ना ये आपके एलएमएस के अंदर मैंने बताया था कि वहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है इंटरनल ट्रांसफ़र अगर आपने पहले ये कर चुके हैं तो ज़ाहिर है वहाँ पे तो कोई वोचर बचेगा ही नहीं तो फिर इंटरनल ट्रांसफ़र भी वहाँ पे आपको नज़र नहीं आएगा तो ठीक है आपने चेक कर लेना है अपना अकाउंट इन लिस्ट में अपना नाम अपनी वी यू अगर आपको स्कॉलरशिप लग चुकी है तो फिर आपने इस तरह इसको अगले सेमेस्टर में एडजस्ट करवा लेना है ठीक है जी तो उम्मीद है कि ये चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी टाइटल जो हमारा था वो आज का यही था कि क्या वो फ़ीस वापस मिलेगी या आप उसको एडजस्ट करवा सकते हैं वापस नहीं मिलती वापस तब मिली जब आपका लास्ट सेमेस्टर होगा और अगर आप कंटिन्यू हैं तो फिर आप स्कॉलरशिप की फ़ीस को अगले सेमेस्टर में एडजस्ट करवा सकते हैं तो लास्ट में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ख्याल रखिएगा इस चैनल का और मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें अल्लाह हाफिज़